सो गाइज आ चुके हम एक और अनबॉक्सिंग का वीडियो लेके। इसमें ब्रो हम मोब्सी माइक का मतलब अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे मतलब कैसा है ये माइक अंदर से। तो चलिए दोस्तों फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा कुछ मैनुअल गाइड देख लो। ऐसे करो ब्रो देख लो मैनुअल गाइड ये रहा। और चलिए सबको साइड में रखते हैं, पहले देखते हैं माइक कैसा है दिखने में। ये रहा वो डॉक्यूमेंट्स प्रोडक्ट के और मतलब टैक्स वैक्स के बारे में इसमें सब वैल्यू दिखा रहा है, सब फालतू की चीज़ें हैं। चलिए पढ़ते हैं माइक के साइड। ये रहा अपना माइक भाई साहब, मोब्सी का माइक है ब्रो। ऐसे ही सस्ता माइक है काफ़ी, लेकिन सही है, काम चला हुआ है अपना। ये रहा और ब्रो देख लो ये माइक ढंग से इन सबको रखते हैं साइड में और दिखाते हैं आपको। चलिए माइक के साइड ये रहा ब्रो, देख लो ढंग से। इसको नो ही लगा देते हैं ऐसे भैया, और मतलब अब कनेक्ट करते हैं हम इसको और आपको दिखाते हैं मतलब इसका वॉइस मतलब कैसा आता है। सो कनेक्ट कर दिया ब्रो हमने। अब आप लोग बता सकते हैं ब्रो कि वॉइस कैसा आ रहा है। जल्दी से जल्दी मतलब वीडियो में कमेंट कर देना और लाइक एंड सब्सक्राइब आपको मतलब देना है, जो आप दे सकते हो।